एसी के साथ जो कॉमन प्रॉब्लम है उसके रिलेटेड हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर एसी स्टार्ट नहीं हो रहा है, गैस लीकेज का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, कूलिंग नहीं कर रहा है, तो आप जरूर से इस वीडियो को अंत तक देखना, काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर एसी का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पर जाके जरूर से चेकआउट करना। हमने ढेर सारी एसी रिलेटेड वीडियो अपलोड किया है। एनीवे, अगर एसी सही से कूलिंग नहीं कर रहा है तो इसके पीछे रीजन क्या है? तो नंबर 1 जो कॉमन रीजन है और कॉमन प्रॉब्लम है, यहाँ पर एसी में जो गैस लेवल है काफी कम हो गया है। अगर लो रेफ्रिजरेंट लेवल देखने को मिल रहा है, अगर गैस लेवल कम हो जाता है तब जो है एसी का जो कंप्रेसर है सही तरीके से कूलिंग नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से कूलिंग जो है रिड्यूस हो जाता है। इवन अगर एयर फिल्टर गंदा रहेगा तब भी जो है कूलिंग रिड्यूस हो जाएगा। तो अगर आपने नया एसी खरीदा है तब आप अगर कूलिंग के रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो शायद यहाँ पर एयर फिल्टर गंदा है, तो आपको सिंपली जो एयर फिल्टर है उसे क्लीन करना होगा। तो महीने में एक बार एयर फिल्टर को जरूर से क्लीन करना, जिससे प्रॉपर एयर फ्लो देखने को मिलेगा। एंड अगर एयर फिल्टर क्लीन करने के बाद भी यहाँ पर जो है एसी कूलिंग नहीं कर रहा है तो समझ लेना जो रेफ्रिजरेंट लेवल है कम है, एसी में गैस लेवल कम है, जिसकी वजह से सही से कूलिंग देखने को नहीं मिल रहा है। इवन कुछ टाइम यहाँ पर जो इंडोर यूनिट आउटडोर यूनिट का जो कॉइल है उसमें अगर डस्ट देखने को मिलता है तब भी जो है कूलिंग रिड्यूस हो जाता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एटलीस्ट साल में एक बार जो इंडोर यूनिट है एंड आउटडोर यूनिट है उसे जो है जरूर से जेट पंप सर्विस कीजिएगा, जिससे प्रॉपर एयर फ्लो होगा एंड बढ़िया कूलिंग भी देखने को मिल जाएगा। तो अगर कॉइल अगर गंदा रहेगा इंडोर यूनिट एंड आउटडोर यूनिट का, तब जो है कूलिंग भी रिड्यूस हो जाएगा। प्लस आपको सही सेटिंग्स में भी एसी को यूज करना काफी ज्यादा जरूरी है। अगर आपने ड्राई मोड सिलेक्ट किया है, फैन मोड सिलेक्ट किया है, इवन जो हॉट एंड कोल्ड एसी है उसमें अगर आपने हॉट मोड सिलेक्ट किया है, तब जो है एसी जो है ठंडा नहीं करेगा। तो आपको यहाँ पर जो है कूल मोड ही सिलेक्ट करना है, जिससे एसी जो है सही तरीके से कूलिंग करेगा। तो आपको सही सेटिंग्स में एसी को यूज करना काफी ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट, अगर एसी जो है ऑन नहीं हो रहा है तो इसके पीछे रीजन क्या है? तो पावर सप्लाई के साथ भी इश्यू देखने को मिल सकता है। जो एसी है सही अमाउंट का जो है पावर नहीं पा रहा है, जिसकी वजह से जो एसी है स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो पावर सप्लाई के साथ भी इश्यू हो सकता है। और जो कैपेसिटर है उसमें अगर फॉल्ट देखने को मिलता है, ओवर द टाइम कैपेसिटर में इश्यू देखने को मिल सकता है, तो सिंपली जो कैपेसिटर है उसे रिप्लेस करना होगा। इवन कुछ टाइम वायरिंग, यहाँ पर वायरिंग के साथ भी इश्यू देखने को मिलता है। यहाँ पर जो वायरिंग अगर लूज हो जाता है और कनेक्शन में अगर फॉल्ट देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जो एसी है ऑन नहीं होता है। तो अलग अलग रीजन हो सकता है। नेक्स्ट, अगर एसी जो है नॉइस कर रहा है तो इसके पीछे रीजन जो हो सकता है सिंपली जो पार्ट्स वगैरह है अगर लूज हो गया है, क्योंकि एसी में जो है फैन देखने को मिलता है यहाँ पर, जिसकी वजह से वाइब्रेशन देखने को मिलता है। जब फैन मूव होता है तो तब जो स्क्रू वगैरह है, जो अदर पार्ट्स वगैरह है लूज हो जाता है, तब जो है यहाँ पर रैटलिंग नॉइज देखने को मिल सकता है। अगर पार्ट्स लूज हो जाता है तब जो है नॉइज देखने को मिल सकता है। इवन इंडोर यूनिट का जो कॉइल है उसमें भी जो है आइस वगैरह देखने को मिल सकता है, जिससे भी जो है स्टेंच नॉइज देखने को मिलेगा। तो अगर फ्रोजन कॉइल का इश्यू देखने को मिल रहा है तो समझ लेना उसमें जो है रेफ्रिजरेंट लेवल लो है, जिसकी वजह से फ्रोजन कॉइल का भी इश्यू देखने को मिल सकता है। प्लस अगर कंप्रेसर के साथ इश्यू है तब भी जो है यहाँ पर एसी में जो है नॉइज देखने को मिल सकता है। तो आपको सिंपली यहाँ पर सर्विस सेंटर में कॉल करना होगा, उसके बाद टेक्नीशियन आके इस चीज को फिक्स कर देंगे। नेक्स्ट जो कॉमन इशू है, एसी में जो है वाटर लीकेज का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। इसके पीछे जो मेन रीजन है, एसी में जो ड्रेनेज पाइप है अगर गंदा हो जाता है ओवर द टाइम, जिसकी वजह से वाटर ओवरफ्लो हो रहा है एंड जिसकी वजह से यहाँ पर वाटर लीकेज का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर जो एयर फिल्टर गंदा रहेगा, जिससे एयर फ्लो ब्लॉक हो जा रहा है, जिससे जो है आइस बिल्डअप देखने को मिल रहा है एंड बाद में आइस मेल्ट होके वाटर लीकेज का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो जो एयर फिल्टर है उसे क्लीन करना होगा। नेक्स्ट, अगर एसी में रेफ्रिजरेंट लेवल लो हो, अगर गैस लेवल लो हो, तब भी जो है यहाँ पर इंडोर यूनिट का जो कॉइल है यहाँ पर फ्रीज हो जाता है, आइस देखने को मिलता है एंड जिसकी वजह से आइस बाद में मेल्ट होके वाटर लीकेज का जो है प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले अगर वाटर लीकेज का इशू है तो एयर फिल्टर को क्लीन करो, देन जो
ड्रेनेज पाइप है उसे क्लीन करो, वरना जो रेफ्रिजरेंट लेवल है, गैस लेवल कम है, उसके लिए जो है वाटर लीकेज का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट, अगर एसी जो है गर्म हवा को फेंक रहा है तो इसके पीछे जो पॉसिबल रीजन हो सकता है, सबसे पहले आपने सही सेटिंग्स को सिलेक्ट नहीं किया है। तो आपको यहाँ पर जो हॉट मोड रहता है, हॉट एंड कोल्ड, इसमें जो है हॉट मोड देखने को मिलेगा और ड्राई मोड और फैन मोड देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपका जो एसी है गर्म हवा को फेंक रहे हैं तो आपको सिंपली यहाँ पर कूल मोड को सिलेक्ट करना होगा, वरना एसी जो है ठंडा नहीं करेगा। इसके अलावा अगर एसी में यहाँ पर कंप्रेसर के साथ इश्यू देखने को मिलता है, कंप्रेसर सही से काम नहीं कर रहा है जिसकी वजह से जो है गर्म हवा फेंक रहा है। इसके अलावा अगर एसी में रेफ्रिजरेंट लेवल अगर लो होता है, गैस लेवल अगर कम होता है, तब जो है यहाँ पर इस तरह से इशू देखने को मिल सकता है। इसके अलावा एसी में जो सेंसर है, अगर उसमें कोई इशू देखने को मिलता है, अगर फॉल्ट देखने को मिलता है, तब भी जो है यहाँ पर एसी जो है गर्म हवा फेंक सकता है। तो यहाँ पर नेक्स्ट, यहाँ पर अगर एसी के साथ ट्रिपिंग देखने को मिल रहा है, अगर कंप्रेसर ओवरहीट हो रहा है और ट्रिपिंग इशू देखने को मिल रहा है, तो शायद जो पॉसिबल रीजन हो सकता है, अगर आपने एक ही टाइम में ज्यादा डिवाइस को जो है यूज करे, तब जो है यहाँ पर ओवरलोड के रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। इवन अगर अपने लो वोल्टेज में कंप्रेसर को यूज कर रहे, तब भी जो इस तरह से ट्रिपिंग इशू देखने को मिल सकता है। तो ये चीज ध्यान में देना होगा। तो आपको रेगुलर एसी को जो है क्लीन करना चाहिए। यहाँ पर साल में एक बार एसी को जो है डीप क्लीन कीजिए, जेट पंप सर्विस कीजिए, महीने में एक बार एयर फिल्टर को क्लीन कीजिए। एंड इंडोर यूनिट के आसपास एंड आउटडोर यूनिट के आसपास कोई भी ऑब्जेक्ट वगैरह नहीं होना चाहिए। प्लस वोल्टेज स्टेबलाइजर को यूज कीजिए, जिससे वोल्टेज फ्लक्चुएशन से एसी को जो है प्रोटेक्ट करेगा। एंड एसी को जो है लगातार यूज मत करो, कुछ टाइम के बाद एसी को बंद कर दो, जिससे जो है एसी का जो लॉन्जिविटी है इम्प्रूव हो जाएगा। ये सभी जो है काफी हद तक कॉमन इशू है जो कि एसी के साथ देखने को मिलेगा। आपके पास नया एसी है, पुराना एसी है, सभी के साथ इस तरह के रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। इवन ऐसा भी होता है एसी जो है कंटिन्यूसली ऑन एंड ऑफ होता रहता है। इसके पीछे जो पॉसिबल रीजन है, जो एयर फिल्टर है गंदा है, वरना जो इंडोर यूनिट आउटडोर यूनिट का जो कॉइल है गंदा है, जिसकी वजह से पर शॉर्ट साइकिलिंग देखने को मिल रहा है। अगर ऐसे भी होता है एसी जो है कंटिन्यूसली काम कर जा रहा है, तो अगर आप एसी का जो टेम्परेचर है उसे काफी कम सिलेक्ट करोगे, 16 डिग्री सेल्सियस में सिलेक्ट करोगे ना, अगर बाहर बहुत ज्यादा गर्मी है तो एसी जो है लगातार काम करेगा, जिसकी वजह से एसी जो है 16 डिग्री का जो सेल्सियस है उसे मैच करने की कोशिश करता है। बट बाहर बहुत ज्यादा गर्मी है, इसलिए जो है एसी को लगातार काम करना पड़ रहा है। तो इससे जो है आपको ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना होगा। तो आपको एसी का जो टेम्परेचर है 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही यूज करना है। एनीवे, ये जो वीडियो है कैसा लगा जरूर से कमेंट करके बताना। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।